अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और अपने घर में आबाद होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखे। आज मैं आप लोगों के साथ अपने गार्डन का एक शॉर्ट टूर शेयर करूँगी, जो कि मैं वैसे ही आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती थी, क्योंकि मैंने भी अपने गार्डन में छोटी मोटी सी सब्ज़ियाँ कह लें आप, या फिर एक कह लें कि मेरा शौक़ है, जो कि मुझे हर चीज़ लगाने का शौक़ है, तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। आजकल सर्दियाँ हैं, सर्दियों की वजह से जो थोड़े से पौधे हैं वो मुरझा गए हैं, या आप कह लें कि इतने फ्रेश नहीं हैं क्योंकि सर्दियाँ हैं। लेकिन बाहर का मौसम आने लगा है, तो इंशाल्लाह ताला ये आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल अपनी रूटीन में ठीक हो जाएंगे। चलें, तो फिर ये सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे मैंने लगाए हैं सलाद के पत्ते। ये जो पूरी एक पट्टी या एक लाइन जा रही है, इसमें मैंने सारे सलाद के पत्ते लगवाए हैं। और उसके बाद मैंने कुछ एरिया पे ये देखें मैंने धनिया लगाया है। ये सर्दी की वजह से जो है ना अभी इतना स्टिल हो गया है। और वैसे भी ये जो आप घर में लगाते हैं ये ऑर्गेनिक होता है, इसमें कोई केमिकल वगैरह नहीं होता, तो ये थोड़ा लेट ही बढ़ता है। और कुछ सर्दी की भी वजह है, जिसकी वजह से सब्ज़ी या जो भी आपके प्लांट्स होते हैं वो थोड़े से लेट बढ़ते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लगाया है पुदीना मैंने लगाया है, लेकिन पुदीना का क्योंकि सीज़न ख़त्म हो गया है, इसलिए ये बहुत चुन्ना मुन्ना छोटा सा रह गया हुआ है। कुछ पुदीना इस्तेमाल भी बहुत ज़्यादा हुआ है, लेकिन जो मैंने दूसरी साइड पे लगाया हुआ है, क्योंकि वहाँ से इस्तेमाल कम हुआ है, वहाँ पे अभी भी स्टिल पुदीना लगा हुआ है। अब ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये सारा लहसुन लगा हुआ है, ऊपर भी और नीचे भी। और उसके साथ ही यहाँ पे मैंने कुछ गुलाब के फूल लगवाए हैं। इसके साथ ही मैंने कुछ गुलाब के पौधे भी लगवाए हुए हैं। और यहाँ पे रात की रानी और एक दो प्लांट्स और भी हैं। लेकिन अब जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये है कड़ी पत्ते का पूरा पौधा। ये सर्दी की वजह से थोड़ा सा पीला हो गया है, लेकिन ये बहुत ही फ्रेश होता है। ये काफ़ी बड़ा हो चुका है, काफ़ी टाइम से लगा हुआ है कड़ी पत्ते का पौधा हमारे यहाँ। उसके बाद यहाँ पे मैंने ऊपर वाले पोर्शन में भी थोड़ा सा धनिया और लगवाया हुआ है, तो नीचे और ऊपर दोनों जगह पे धनिया जो है थोड़े थोड़े पोर्शन में लगा हुआ है। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पे मैंने लीमू का पौधा भी लगाया हुआ है, जो कि बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन उसमें 4-5 लीमू जो हैं वो आ गए हैं। बिल्कुल साथ ही ये जो है ये बड़ा सा पौधा न्याज़बो का है। और इसके बाद मैं अब आपको दिखाऊंगी न्याज़बो के नीचे ही बिल्कुल जो है ना वो मैंने लगाए हुए हैं सलाद के पत्ते। और यहाँ पे छोटे छोटे से पौधे हैं, वो बैंगन के हैं। वो भी क्योंकि सर्दी की वजह से अभी स्टिल हो गए हैं, लेकिन वो भी मैंने 2-3 ही लगवाए थे। ये भी बहुत छोटे से हैं साइज़ में, सर्दी की भी वजह है कुछ। उसके बाद मैं अब आपको जो दिखा रही हूँ, ये मैंने यहाँ पे लगाया है बिल्कुल सेंटर में नीम का पौधा। इसको भी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, इसलिए ये भी बहुत छोटा सा है। नीम का पौधा तो मैं आप सबको कहूँगी कि अपने घरों में ज़रूर लगाएं, क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। अब मैं आपको पुदीने की जो दूसरी साइड है वो दिखाती हूँ, जहाँ पे मैंने 2 तरफ पुदीना लगाया हुआ है। एक साइड इस्तेमाल हो चुकी है और एक साइड इतनी इस्तेमाल नहीं होती, इसलिए स्टिल इसमें अभी भी पुदीना है, लेकिन पत्ते इसके भी छोटे हैं, क्योंकि इसमें इसका मौसम जो है वो अभी नहीं है। ओके व्यूवर्स, ये जो अब मैं आपको दिखा रही हूँ ये है खजूर का पौधा। ये खुद नहीं लगाया, लेकिन ये लग गया है, क्योंकि बीज फेंकने की वजह से ये इस जगह पे लग गया है। तो व्यूवर्स, ये था मेरा एक छोटा सा गार्डन और छोटे से गार्डन का छोटा सा टूर, जो कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर करा। मुझे क्योंकि गार्डनिंग का शौक़ भी है और काफ़ी ज़्यादा पौधे लगाने का भी शौक़ है। दिल करता है कि आपके छोटे से गार्डन में हर चीज़ हो, इसलिए मैंने आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर की और अपना एक्सपीरियंस भी शेयर किया। और आप लोगों के साथ मैं ये भी कहना चाहूँगी कि आप लोग थोड़ा सा वक्त नेचर को ज़रूर दिया करें, ये सेहत के लिए भी अच्छा होता है और इंसान किसी चीज़ में मसरूफ़ भी रहता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर किएगा। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।